जय माता दी। एक इसमें आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं एफएनडी के T60X की। और ये वीडियो मैंने पहले भी डाली हुई थी, बट एक्चुअली क्या हुआ ना, उसमें कॉपीराइट क्लेम्स आ गए, जिसकी वजह से मुझे वो वीडियो डिलीट करनी पड़ी थी। जिसकी वजह से मुझे काफ़ी सारे हेट कमेंट्स और काफ़ी सारी गालियाँ सुननी पड़ी थी कि किस तरह से वीडियो बनाते हो, साउंड टेस्ट कहाँ है, ये वो बहुत कुछ था। तो मैं सभी को पहले सॉरी बोलना चाहता हूँ। और ये वीडियो अच्छा होने वाला है, क्योंकि जो रिकॉर्डिंग होगी वो अपने नए वाले माइक से होगी, जिसमें जो बेस है आप उसको भी थोड़ा सा फील कर पाओगे, साउंड क्वालिटी थोड़ा ज़्यादा बेहतर समझ पाओगे, जो कि मुश्किल होती थी हमें पिछले, जब मतलब जो भी वीडियोस बनाए थे वो मोबाइल से बनाए थे ना, तो वहाँ पे साउंड रिकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया नहीं होती थी, तो दिक्कत होती थी यार। तो चलो, मे भी ये वीडियो काफ़ी बढ़िया बनने वाला है। और उम्मीद है आपको ये सिस्टम समझ में आ गया। ये कौन सा सिस्टम है? ये है अपना ओबेज का DT2605। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि इन दोनों की फाइट क्लब वीडियो चाहिए, इन दोनों की फाइट क्लब वीडियो। तो अभी तो इन दोनों की टेस्टिंग चल रही है यार। मैं सुन रहा हूँ दोनों को साइड बाय साइड रख के, काफ़ी दिन हो गए, 2-3 दिन तो सुन ही लिया है, और अभी मैं भी लगता है 2-4 दिन और लगेंगे मुझे इस सिस्टम दोनों को समझने में कि कौन सा बेहतर है, क्या सारी चीज़ें हैं, डिफरेंस है क्या है। तो ये सब समझ के मैं फिर इसकी फाइट क्लब वीडियो बनाऊंगा। तो इस सिस्टम को मैंने कनेक्ट किया हुआ लैपटॉप से अपने ब्लूटूथ के थ्रू। और मैं कुछ गाने बजाऊंगा और आपको बताऊंगा कि साउंड कैसी है और किस तरह के साउंड आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इस सिस्टम से। मैं तेरी आंखों का साहिल, मैं तेरे दिल के ही काबिल, तू मुसाफिर मैं तेरी मंजिल। इश्क तेरे का नशा हो गया नी साडा, तेरे बिना जीना सजा हो गया। All the choices you made them again. All the lies that you told, did you believe? दिल मेरा चाहे जब भी तू आए, तुझसे मैं कह दूं वापस ना जाना। साडी ते बैटरी हो गई है चार्ज, मुंडा दी है कि मैं इंचार्ज, साडा में डिफरेंट बकरा क्लास, अपनी कंपनी दा मैं फोन। तो जैसे कि आप लोग इसकी साउंड सुनिए, आप सबसे पहले अगर बात करें यार कि बेस कैसी है, तो इस सिस्टम की जो बेस है वो काफ़ी किलर वाली बेस है। और एक चीज़ है इसमें, आप इसको इंडोर में यूज़ करो या आउटडोर में यूज़ करो, ये आपको तबाही मचा के दे सकता है। इस तरह के सिस्टम है। तो आपको बेस को लेकर किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी यार, बेस इस तरह की है उस तरह की है, बेस काफ़ी मस्त है और आपको अच्छा फील होगा। काफ़ी अच्छी साउंड है इस सिस्टम की, तो मुझे काफ़ी पसंद आई इसकी बेस। अब बात करें अगर लाउडनेस की, तो ये सिस्टम काफ़ी ज़्यादा लाउड है। जो वोकल्स है वो काफ़ी ज़्यादा लाउड और क्लियर भी आते हैं, अच्छी लगती है साउंड इसकी सुन के। और इसको अगर आउटडोर में बजा दो तो कुछ बात ही नहीं है, और इंडोर में अगर फुल वॉल्यूम पे बजाओगे तो ज़्यादा देर मुझे नहीं लगता कि आप ज़्यादा देर सुन पाओगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लाउड है वोकल्स। और इस तरह के सिस्टम है, अगर आपको लाउड म्यूजिक पसंद है, हेवी बेस पसंद है, तो आप इस सिस्टम को जरूर ले सकते हो। 100% बाई रहेगा आपके लिए, मेरे लिए तो है ही यार। मैं इसको बहुत दिनों से सुन रहा हूँ, काफ़ी मस्त साउंड है इसकी। और मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ T60X को 10,000 के आसपास की, अगर किसी के बजट है तो ये सिस्टम आप आसानी से ले सकते हो। प्लस यहाँ पे जो ट्विटर का इस्तेमाल किया गया है वो भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बढ़िया झनकार जो आपको मिलती है वो काफ़ी अच्छी मिलती है। प्लस यहाँ पे आपको माइक का सपोर्ट मिल जाता है, वायरलेस माइक भी प्रोवाइड की गई है, जिसकी जो क्वालिटी बोल सकते हैं हम लोग कि उसकी साउंड किस तरह से वो काफ़ी बढ़िया है, उसकी रेंज भी काफ़ी दूर तक जाती है। जैसे कि आप लोगों ने मेरे आउटडोर टेस्टिंग वीडियोज़ में देखा होगा, जो मैंने माइक की क्वालिटी बताई थी यार, वो काफ़ी कमाल की थी, मुझे काफ़ी पसंद आता है। और मैं एक बात आपको फिर से बोलना चाहूँगा, अगर आपको बजट है 10,000 रुपीज़ के आसपास और आप एक सिस्टम खरीदना चाहते हैं जो कि आप आउटडोर में भी यूज़ कर सके, इंडोर में भी यूज़ कर सकते हैं, और वोकल्स काफ़ी हाई चाहिए, बेस क्वालिटी काफ़ी हेवी होनी चाहिए, तो इस तरह के अगर सिस्टम आप चूज़ करना चाहते हैं या खरीदना चाहते हैं, तो ये T60X बेटर रहेगा, काफ़ी बढ़िया है। बट अगर हाँ, अगर आपको बजट है कम, यानी कि 7,500-7,000 के आसपास, और आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो, माइंड मत कीजिएगा यार, गलत नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो T60X को, और आपको बजट है सिर्फ 7 से 7,500 रुपये के आसपास,
तो मैं फाइट क्लब वीडियो लाने वाला हूँ और आपको आसानी होगी। इन दोनों में कंपैरिजन करके मैं आपको बताऊंगा कि आप कौन सा चूज करो। आपको आसानी से चूज करने के लिए मैं जो वीडियो बना रहा हूँ उसके लिए आपको बस इस वीडियो को लाइक करना है और नीचे कमेंट करके बताना है कि फाइट क्लब वीडियो चाहिए और क्या स्पेसिफिक आप जानना चाहते हो इन दोनों सिस्टम्स के बारे में। ओके, और मे भी हो सकता है ये सिस्टम 7,000 रुपीज़ के आसपास में तबाही हो, और क्योंकि ये अभी मैंने इसको सुना है यार, काफ़ी किलर बेस है, काफ़ी अच्छा साउंड इसका मिल रहा है। बट मैं और 2-3 दिन सुनना चाहता हूँ दोनों को साइड बाय साइड, फिर मैं अपनी राय दूंगा आप लोगों को कि इन दोनों में सिस्टम में कौन सा बेहतर रहेगा आपके लिए। तो ये थी मेरी आपको साउंड टेस्ट FND के T60X की। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जोर से एक लाइक करके जाइएगा। बहुत उम्मीद से वीडियो बना रहा हूँ, फिर से बना रहा हूँ, और इस बार वीडियोस काफ़ी आने वाली है। 2-3 महीने तो मैं लगातार इतनी बढ़िया वीडियोस दूंगा कि आप मजबूर हो जाओगे यार मेरे वीडियोस को शेयर करने पे, और मेरे वीडियोस को लाइक करोगे, कमेंट करोगे, सब कुछ करोगे। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।